نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير محترم بھائیوں بزرگوں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو سب سے زیادہ عزت والا بنایا ہے، سب سے بڑا مقام عطا فرمایا ہے۔ قرآن شریف میں جگہ جگہ اس اکرام اور احترام کا ذکر اللہ رب العزت نے فرمایا، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، کہ ہم نے آدم کے بیٹوں کو عزت و احترام عطا کیا، ان کی تکریم کی اور ان کو خشکی اور تری میں سفر کرنے کے لیے سواریاں دیں، اور رزقناہم من الطیبات، اور ہم نے ان کو پاکیزہ چیزیں عطا کی بطور رزق کے، فضلناہم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا، اور ہم نے بہت ساری جو مخلوقات ہیں جو ہم نے پیدا کی ہیں ان پر ان کو فضیلت بخشی۔ ایک جگہ اللہ رب العزت نے کئی چیزوں کی قسم کھا کر ارشاد فرمایا، والتین والزیتون، کہ انجیر کی قسم ہے، زیتون کی قسم ہے، وطور سینین، اور طور سینا پہاڑ کی قسم ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے ان کو اللہ رب العزت نے ان کو نوازا تھا، وہاں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا مسکن ہے۔ اور طور سینا تنبت وشجرۃ تخرج من طور سینا، اس کا طور سینین کا خاص طور پر اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا ہے، اور وہذا البلد الامین، تو طور سینا پہاڑ کی قسم ہے جہاں انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کا مسکن رہا ہے، وہذا البلد الامین، اور بلد امین کی قسم ہے، بلد امین سے مراد مکہ شہر کی قسم، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو بہت ہی اچھے سانچے میں اور اچھی صورت میں اور اچھی قامت میں اس کو ڈھالا ہے، اس کو پیدا کیا ہے، اس کو سارے انسان ساری مخلوقات سے اچھی شکل عطا فرمائی ہے۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اَفَمَن يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، کہ جو جانور اونھے منہ چلتے ہیں وہ زیادہ صحیح راستے پر ہیں یا جو کہ سیدھا چلتا ہے؟ اَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اس میں یہ بھی اشارہ ہے کہ سیدھا چلنا، جیسے انسان کو اللہ تعالیٰ نے ظاہری طور پر سیدھا بنایا ہے، ایسے ہی صراط مستقیم پر چلتے رہنا یہ انسان کی فطرت کا تقاضا ہے۔ اگر کوئی انسان وہ سیدھا نہ چلے، یعنی اخلاقی طور پر، ایمانی طور پر وہ الٹا ہو جائے، تو وہ جانوروں کے مشابہ ہو گیا، وہ بجائے حلال کے حرام کو اختیار کرنے لگے، وہ بجائے اللہ کی عبادت کے اللہ کی نافرمانی کو اختیار کرنے لگے، وہ ایمان کے بجائے شرک کرنے لگے، وہ مخلوق کے ساتھ اس نے سلوک کے بجائے مخلوق پر زیادتی کرنے لگے، تو سمجھو وہ جانوروں جیسا بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو سیدھا چلنے والا بنایا تھا،
کو الٹا کر رہا ہے. تو لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ ہم نے انسان کو بہترین صورت میں پیدا کیا ہے. اور بہترین صورت کے ساتھ ساتھ سے مطالبہ ہے کہ سیرت بھی ویسی ہی اختیار کرے. ثم رددناه اسفل سافلین, لیکن جو انسان اپنے اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے امتیاز کی حفاظت نہیں کرتے ہیں اور اس کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے ہیں, وہ صراط مستقیم کو اختیار نہیں کرتے ہیں, تو وہ سب سے زیادہ بدتر بن جاتے ہیں. ثم رددناه اسفل سافلین, سب سے اچھا بنایا لیکن اللہ تعالیٰ کے باغیوں کو, منکروں کو ہم نے سب سے بدتر کر دیا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, ہاں جو لوگ ایمان کو اختیار کرتے ہیں اور نیک اعمال اختیار کرتے ہیں تو ان کے لیے اجر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا, اور ان کے لیے وہ عزت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے مخصوص کی ہے. تو دونوں باتیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دی ہیں کہ فطرت کے اعتبار سے, شکل و صورت کے اعتبار سے اور اصل خلقت کے اعتبار سے انسان کو ہم نے سب سے زیادہ بلند مقام عطا فرمایا, لیکن اگر انسان اپنی صلاحیتوں کا صحیح استعمال نہ کرے, ان صلاحیتوں سے وہ اپنے خالق اور مالک کی اطاعت نہ کرے تو پھر یہ انسان سب سے زیادہ بدتر بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ صاف صاف ارشاد فرما دیا کہ جو لوگ انسانی صلاحیت کو غلط جگہ استعمال کرتے ہیں وہ صلاحیتیں سمجھو کل عدم ہیں. لہم قلوب لا یفقہون بہا, فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جو جہنم میں جانے والے انسان ہیں, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا, ان کے دل ہیں وہ ان دلوں سے سمجھنے کا کام نہیں لیتے, وہ خالق مالک کے احکام کو نہیں سمجھتے, اپنے دل و دماغ کا استعمال نہیں کرتے ہیں. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا, اور ان کی آنکھیں ہیں وہ ان آنکھوں سے دیکھنے کا کام نہیں لیتے ہیں. یہ دیکھنا کارگر نہیں ہے کہ صرف ظاہر کو دیکھ لیا, اگر ظاہر کو دیکھ کر, کائنات کو دیکھ کر خالق کائنات تک معرفت نہیں ہوئی, خالق کائنات تک ان کی رسائی نہیں ہوئی, تو سمجھو یہ آنکھیں اندھی ہیں. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا, وہ ان کے کان ہیں وہ ان کانوں سے سنتے نہیں ہیں. اگر دین کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, قرآن صاف صاف جو تقاضا پیش کر رہا ہے, جو ایمان کی دعوت دے رہا ہے, وہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو سمجھو یہ کان بہرے ہیں. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا, اب اس کے بارے میں فرمایا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ, کے چوپایوں کی طریقے سے, بل ہم اول, بلکہ یہ چوپایوں سے بھی بدتر, چوپایوں کی طریقے سے چوپایوں سے بھی بدتر, جو لوگ اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کا صحیح استعمال نہیں کرتے. کیوں؟ کیونکہ چوپائے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو مقرر کر دیا ہے وظیفہ اور جو ڈیوٹی, وہ کام کرتا ہے چوپایا. اللہ تعالیٰ نے گدھے گھوڑے کے لیے جو کام متعین کیا ہے وہ کام کرتے ہیں. ساری مخلوق وہ اللہ تعالیٰ کی اسی تخلیقی اور تکوینی منشا کو پوری کرتی ہے. درخت ہوا دیتا ہے اور چاند سورج روشنی فراہم کرتے ہیں, زمین انسانوں کو کا بوجھ سنبھالتی ہے, آسمان انسانوں کو سایہ عطا فرماتا ہے, اور پہاڑ وہ زمین کو مضبوطی عطا کیے ہوئے ہیں. تو ساری مخلوق اور جانور بھی, یہ کتے کی مثال سب سے بدتر ہے لیکن وہ بھی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ذمہ داری کو پورا کرتا ہے. تو پھر انسان اگر وہ اللہ کی مشیت کو پورا نہ کرے تو وہ پھر ان جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. کتوں سے بھی, کتے کی مثال دی اللہ تعالیٰ نے کہ ایک جگہ کہ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ, کہ جس انسان کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا پھر علم پر عمل نہ کرے وہ کتے جیسا ہے. تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے صرف یہ خواہشات نہیں دی ہیں, اسی لیے تو انسان کو خاص طور سے ذکر فرمایا ہے. اگر
सिर्फ ये खाने पीने और ख्वाहिशात को पूरा करने का नाम इंसान होता और यही इंसान का कमाल होता, तो फिर इसमें तो सारे जानवर इंसान के साथ शरीक हैं, सारे जानवर इंसान के शरीक हैं खाने पीने में और अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरा करने में। अगर ताकत इंसान का कमाल होता तो हाथी और डायनासोर और ज़ेब्रा वो बहुत ताकतवर होते हैं, उनको सबसे ज़्यादा फजीलत मिलती। अगर शुजाहत में बहादुरी में इंसान का कमाल होता तो शेर सबसे ज़्यादा बहादुर होता है, उसको अशरफुल मखलूकात होना चाहिए था। तो पता चला खूबसूरती में अगर इंसान का इम्तियाज़ होता तो फूल बहुत खूबसूरत होते हैं तो वो सबसे ज़्यादा अशरफुल मखलूक करार पाता। तो पता चला ये नहीं है असल इंसान को, जो अल्लाह ताला ने वो जो एक बातिनी सलाहियत अता की है, मारिफत इलाही की, जो अल्लाह ताला ने अल्लाह की पहचान की जो सलाहियत अता की है और अल्लाह की इताअत और बंदगी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक करना इख्तियार अल्लाह ताला ने दे दिया है इंसान को कि तुम्हें इख्तियार है, कि दूसरी मखलूक को इख्तियार नहीं दिया अल्लाह ताला ने, पेड़ को इख्तियार नहीं दिया, उसके लिए एक मुकर्रर कर दिया अल्लाह ताला ने, एक दायरा मुकर्रर कर दिया। चांद सूरज को अल्लाह ताला ने इख्तियार नहीं दिया, एक दायरा मुकर्रर कर दिया। ज़मीन को इख्तियार नहीं दिया अल्लाह ताला ने, वो वही काम करेगी जो अल्लाह ने दिया उसको। लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है और उसके तकाजे भी मुख्तलिफ बना दिए अल्लाह ताला ने, कि उसके माती तकाजे भी हैं, खाने पीने के तकाजे हैं, ज़रूरियात को पूरा करने के तकाजे हैं और इसी तरीके से उसके रूहानी तकाजे भी हैं। गम और खुशी अल्लाह ताला ने इंसान को अता की है, मुसीबत और राहत से अल्लाह ताला ने इंसान को दोचार किया है और शैतान की ताकत भी अल्लाह ताला ने इंसान के इम्तिहान के लिए बना दी है, फरिश्तों की ताकत भी अल्लाह ताला ने बना दी है। तो इन सब के अंदर इंसान का इम्तिहान रखा है। फिर इन सब तकाजों के बावजूद जब इंसान अल्लाह ताला की इताअत और बंदगी करता है, अल्लाह के अहकाम पर अमल करता है, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर उस इंसान से खुश होते हैं, फिर उस इंसान से अल्लाह तबारक व ताला फ़ख्र फरमाते हैं, फरिश्तों के सामने रश्क फरमाते हैं। चुनांचे आता है कि जब मजलिस लगाता है अल्लाह की याद में बंदा और जो ज़िक्र की मजलिसें होती हैं तो अल्लाह ताला फ़ख्र फरमाता है, जब बंदा इबादत करता है अल्लाह ताला रश्क से उसका तज़करा फरमाता है कि देखो मेरा बंदा मुझे याद कर रहा है। ये जब आंसू बहाता है बंदा तो अल्लाह तबारक व ताला उस आंसू के नतीजे में उसको बड़ा मकाम अता फरमा देता है। यही इंसान का कमाल है कि अल्लाह तबारक व ताला की वो इताअत करता है इन सब ज़रूरियात के बावजूद, इन सब ख्वाहिशात के बावजूद। अल्लाह ने जो दीन दिया है हमें उनमें सारे तकाज़ों की तकमील मौजूद है, जो दीन है सारे तकाज़ों की तकमील मौजूद है, कि जो इंसान के खाने पीने के तकाज़े हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी के तकाज़े हैं अल्लाह ताला ने दीन में उनको भी पूरा करने का हुक्म दिया है और जो इबादत के रूहानियत के तकाज़े हैं उनको भी पूरा करने का हुक्म दिया है। अब अगर कोई इंसान सिर्फ एक तकाज़े को पूरा करे तो फिर वो इंसान नहीं, फिर वो सिर्फ एक महज जानवर बन जाता है। अल्लाह ताला ने देखिए नमाज अता की अल्लाह तबारक व ताला ने, तो नमाज में भी अल्लाह तबारक व ताला ने दोनों तकाज़ों की तकमील रखी, कि इंसान की दुनियावी सेहत का भी राज है इसके अंदर और इंसान की उखरवी ज़िंदगी की कामयाबी का भी राज है। नमाज इंसान की दुनिया भी बनाती है आखिरत भी बनाती है। नमाज से तहारत का हुक्म है, नमाज से पहले पाकी का हुक्म है, तो इस पाकी से क्या होता है इंसान का जिस्म साफ सुथरा रहता है। वरना तो दुनिया में ऐसे लोग होते हैं जो इसको भी बड़ा कमाल समझते हैं कि 6-6 महीने तक नहीं नहाते। बाद जो अपने मन घड़त लोग हुए हैं जिन्होंने अपने तौर पर अल्लाह ताला तक पहुंचने
का रास्ता तजवीज़ किया। उन्होंने ऐसा भी इख्तियार किया, पहाड़ों पर चले गए, छः छः महीने में नहा रहे हैं, पानी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, और बस उसको समझ रहे हैं कि अल्लाह से तकर्रुब का रास्ता है। लेकिन जो अल्लाह ताला ने कुरान करीम हमको अता फरमाया है, जो अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम का सिलसिला चलता आ रहा है, वो दीन बरहक चला आ रहा है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से। उसमें ऐसी कोई बात नहीं है कि जिसमें एक ही तकाजे को पूरा करने का हुक्म दिया गया हो, बल्कि उन जितने भी अम्बिया किराम आए सब ने अल्लाह तबारक व ताला का सच्चा दीन बताया। आखिर में कुरान करीम नाजिल हुआ, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नुस्खाए कीमिया लेकर आए, आप खातमुन नबीयीन हैं, आखिरी नबी हैं, उसने भी जामे हिदायत दी है। अब सबसे कामिल शक्ल में आ गया है, इसलिए कि अब कोई नबी नहीं आएगा, कोई किताब नहीं आएगी, अब क़यामत तक के तकाजे उसमें मौजूद हैं, क़यामत तक जो जो चीज़ें पेश आने वाली हैं उसमें मौजूद हैं। तो अब जो कुरान पर अमल करता है, जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल करता है, वो इंसान वो दुनियावी एतबार से भी बहुत खुश रहता है, और उसकी सारी ज़रूरतें और सारी ख्वाहिशें उसकी पूरी होती रहती हैं, और फितरी तौर पर पूरी होती रहती हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने देखिए निकाह का भी अल्लाह तबारक व ताला ने हुक्म दिया है, और अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम की सुन्नत बनाई है। तो ये क्यों बनाया? जितने भी तकाजे हैं अल्लाह ने हलाल ज़रिया बना दिया उनके, ये इंसान की फितरी ज़रूरत है, तो अल्लाह ताला ने निकाह उसका ज़रिया बनाया। लेकिन आज इंसानों ने क्या किया कि जो अल्लाह ने हलाल तरीक़ा बनाया था उसको छोड़कर हराम ज़रिया अख्तियार कर लिया। निकाह मुश्किल हो गया हमारे मुआशरे की वजह से, और जीना और सिफा वो आसान हो गया, जो हराम काम है वो आसान बना दिया लोगों ने मुआशरे की रस्म व रवाज ने, और निकाह को मुश्किल बना दिया। हलाल इतना मुश्किल हो गया कमाना लोगों के अपने हदूद और कयूद और एकदम मसनूई ज़रूरतों की वजह से कि काम ही नहीं चलता हराम के बगैर, तो हराम को इख्तियार कर लिया इंसान ने, हलाल को छोड़ दिया इंसान ने। तो ये बहुत ही ज़्यादा अफसोस की बात है कि इंसान अल्लाह ताला के बनाए हुए रास्ते से भटक जाए, जो अल्लाह ने सीधा इंसान को चलने के लिए बनाया है सिरात मुस्तकीम को छोड़ दे। नमाज में हम क्या मांगते हैं अल्लाह ताला से, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। ये सीधे रास्ते पर चलना ये इतनी बड़ी इंसान की ज़रूरत है, और कामयाबी और कामरानी की शर्त अव्वल है कि हर नमाज में बल्कि हर रकात में इसको मांगने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, ताकि बंदा सोचे कि हम अल्लाह से मांगते हैं, मांगने का मतलब मेरी तलब है ये, तो तलब के मुताबिक वो चलेगा भी सही। अल्लाह से मदद मांग रहा है, मैं अपनी कोशिश करूँगा, आप मेरी मदद फरमाइए, इहदिन सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर चलने की, कि अल्लाह हमें झूठ से बचा, सच इख्तियार करने की हो, खयानत से बचा, अल्लाह ताला हमें अमानत दियानत को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमा, बद अखलाकी से जुल्म से बचा, अदल व इंसाफ को हमें अपनाने की तौफीक अता फरमा, मखलूक के साथ अच्छा सलूक करने की तौफीक अता फरमा, तेरी फरमा बरदारी करने की तौफीक अता फरमा। तो ये सिरात मुस्तकीम है। सिरात मुस्तकीम उसी को कहेंगे कि जिसमें अल्लाह ताला की तखलीक का बंदा ख्याल करे। हमने जो आयत पढ़ी थी कि अल्लाह ने जो अहकाम दिए वो इंसान के ऐन मुआफिक हैं, अगर बंदा नमाज नहीं पढ़ता है तो समझो उसको अपनी रूह को मार देता है, उसने अपनी जिस्म का नाश्ता कर लिया, नाश्ता करने की ज़रूरत पड़ती है, नाश्ता नहीं तो खाना खाए, तीन चार मरतबा खाना खाएंगे, अगर आप खाना छोड़ देंगे तो जिस्म कमज़ोर हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने इंसान को रूह भी तो अता की है, कल्ब भी अता की अल्लाह ताला ने, अगर आप नमाज को छोड़ देंगे तो फिर आप अपने कल्ब को अपनी रूह को वो मुर्दा कर दे रहे हैं, कमज़ोर कर दे रहे हैं। अल्लाह का जिक्र है, कुरान की तिलावत है, माल का तकाजा है कि ज़कात अदा की जाए, हलाल ज़रिए से कमाया जाए, तो ये सब शरीयत है। अला यअलमु मन खलक,
क्या वही नहीं जानेगा जिसने पैदा किया है? वह लतीफुल खबीर, और वो बारीक निगाह रखने वाला है, बाखबर है कि इंसान को किस चीज़ की ज़रूरत थी। तो इंसान को सोचना चाहिए कि जो हमें कुरान हुक्म देता है वो कोई ऐसा हुक्म नहीं देता है जो इंसान की ताकत के बाहर हो। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला किसी इंसान को मुकल्लफ नहीं बनाता मगर जितनी गुंजाइश है। अगर गुंजाइश पर भी अमल ना करे फिर वो इंसान की बददियानती है, इंसान की बेवफाई है। इसलिए हमको चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो हमको अहकाम अता फरमाए हैं उन सब अहकाम की रियायत करें, हम हलाल तरीक़ा इख्तियार करें, हराम कामों से बचें। हम अल्लाह ताला ने जो हमारे लिए जायज़ जो तकाजे रखे हैं उनको पूरा करें, और उनको जो नाजायज़ तरीक़े हैं पूरा करने के उनसे हम बचें। हम नमाज का पूरा ख्याल करें, नमाज में मिसवाक का हुक्म दिया गया है तो ये नमाज से क्यों जोड़ा गया है? मिसवाक को, वुज़ू को, गुस्ल को क्यों जोड़ा गया है? इसमें ये भी है कि ये इंसान की ज़रूरत है। आज दांत की कितनी तकलीफ़ों में मुब्तला रहते हैं लोग, सेहत की कितनी तकलीफ़ों में मुब्तला रहते हैं, अल्लाह के निज़ाम को छोड़ दिया उन्होंने। रात में देर से सोते हैं, सुबह 10 बजे तक उठते हैं। अल्लाह ताला ने क्या निज़ाम बनाया है कि रात में जल्दी सो जाओ। फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ईशा की नमाज़ के बाद बात करना मना है, यानी दुनियावी बातें करना, लायानी बातें करना। काना यकरहु नौम क़ब्ल अल-इशा वल-हदीसा बादा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा से पहले लेटने को, सोने को, और ईशा के बाद गपशप करने को। आजकल पूरा निज़ाम बिगड़ गया, खाने पीने का निज़ाम बिगड़ गया, सोने का निज़ाम बिगड़ गया। अगर अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम के मुताबिक इंसान जल्दी सोए, ईशा के बाद अल्लाह के जिक्र पर सुबह जल्दी उठे, और जल्दी उठ कर के अल्लाह ताला की इबादत का हक अदा करे, तो मिसवाक का हर नमाज में हुक्म दिया गया है, तो इन सब से क्या होगा, उसकी सेहत भी बाकी रहेगी, उसके दिल के तकाजे भी पूरे होंगे, ज़कात को अल्लाह ताला के मुताबिक अदा करेगा, उसके माल में भी बरकत होगी। सारी चीज़ें दीन के अंदर सब समेट दी गई हैं। इसलिए हमें पूरे दीन पर अमल करने की ज़रूरत है कि हम नमाज भी पढ़ते हों, रोज़ा भी रखते हों, ज़कात भी अदा करते हों, हलाल भी कमाते हों, मखलूक के साथ हुस्न सुलूक भी करते हों। ये कामिल मुकम्मल दीन है जिसमें हमारी दुनिया और आखिरत की कामयाबी छुपी हुई है। अल्लाह अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।